आप सभी का राधा कृष्णा कंप्यूटर नवादा में स्वागत है। आज हम लोग CHSL 2019 टीयर 3 स्किल टेस्ट जो फाइनल 3 तारीख को होने वाला 3 नवंबर को, उसके की एक कैसे कैसे क्या हमें करना है वहाँ एग्ज़ाम के दौरान। जो हम किया है कि आपको मॉक टेस्ट 10 मिनट का रहेगा, फिर 5 मिनट का ब्रेक होगा, फिर एक्चुअल टेस्ट 10 मिनट का होगा, फिर 3 मिनट का एक वेरिफिकेशन ब्रेक होगा। ठीक है, तो हम लोग आज इस पर चर्चा करते हैं और कैसे हमें क्या क्या करना है। तो हमारा जो स्टार्टिंग होगा वो जो मॉक टेस्ट के 10 आफ्टर लॉगिन, जब हम लोग लॉगिन करेंगे, जो हमें यूज़र आईडी और पासवर्ड मिले हैं जो आपको एडमिट कार्ड में दिया गया है, उसके तहत हम लोग इसको स्टार्ट करेंगे। तो मॉक टेस्ट के दौरान जो है सबसे पहले हम लोग को क्या करना है ना, कि जब आप 10 मिनट का टेस्ट मिलेगा तो आपको कैंडिडेट को विल चेक कीबोर्ड ऑपरेशनल फंक्शनली बाय द टाइपिंग द मॉक टेस्ट पैसेज। मतलब कि सबसे पहले आपको कीबोर्ड को चेक करना है कि वो डेमो टेस्ट के दौरान कि हमारा जो की है कैसा काम कर रहा है, कीबोर्ड के बैक बटन जो उसका हुक होता है वो सही है कि नहीं, ये सब चेक कर लेना है कि सारे प्रेस अच्छे से हो रहे हैं कि नहीं। अगर बाय चांस नहीं हो रहे हैं तो आप इन्विजिलेटर से वहीं पे रिक्वेस्ट कीजिए कि सर काइंडली मेरा कीबोर्ड को चेंज किया जाए, इसमें कुछ ऐसा प्रॉब्लम है। अगर कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप अपना डेमो टेस्ट को फिनिश करें। ठीक है, कुछ प्रॉब्लम लगता है तो तुरंत बात कीजिएगा, क्योंकि एक्चुअल टेस्ट के समय आपका कोई भी बात वहाँ पे कोई भी लोग नहीं सुनेंगे। इसलिए डेमो टेस्ट के दौरान ही अपने सारे की के फंक्शनलिटीज को चेक कर लेना है, सारे बटन वगैरह बढ़िया से काम कर रहे हैं कि नहीं। ठीक है, उसके बाद ये कहा था कि कुछ लड़कों ने पूछा था कि सर क्या इंटर के टाइप का कुछ होगा क्या। तो ये जो अभी लाइव टेस्ट जो स्टार्ट हुआ है हमारा 2018 से, इसमें इंटर और टाइप का कोई यूज़ नहीं है, तो इसलिए उसके लिए कोई चिंता नहीं करना है। एक विकास जो है ना, वो पूछे थे कि सर एग्ज़ाम में डेमो टेस्ट जो को जैसा आपके प्लेटफॉर्म पे एक्चुअल एग्ज़ाम जैसा देते हैं वैसे ही देना है या कुछ और एनालिसिस और ऑब्जर्व करना है उस डेमो में, क्या उस डेमो को कैजुअली देना है या फुल फोकस। तो देखिए, जो हम लोग ये टेस्ट देंगे वहाँ पर फाइनल, वहाँ पे कोई भी चीज़ को कैजुअली नहीं लेना है, हमें हर चीज़ को वहाँ के हिसाब से काम करना है। डेमो के दौरान हमें जो डेमो टेस्ट मिला है उसे यूज करना है, उस पैसेज को मारना है। उस पैसेज के मारने के दौरान हम अपने कीबोर्ड के सारे की को देखेंगे और उसे अच्छा से क्लियर कर लेंगे कि हाँ हमारा कीबोर्ड सही है कि नहीं। क्योंकि 10 मिनट डेमो है, 5 मिनट का ब्रेक है, तो 10 मिनट और 5 मिनट इस दोनों के दौरान आप अपना कीबोर्ड को चेंज करवा सकते हैं। कुछ प्रॉब्लम है तो आप वहाँ पे इन्विजिलेटर को बोल सकते हैं, पर एक्चुअल टेस्ट के दौरान फिर कुछ नहीं हो पाया है। ठीक है विकास, ये आपको क्लियर कर दिया है। एक है राजू जेफ, सर एक डाउट है कि क्लियर कर देना कि प्रेशर एंड नॉइज ऑफ कीबोर्ड से कैसे हैंडल करेंगे। अभी डर बस यही रहता है कि स्पीड एंड एक्यूरेसी सब सही है, बट वहाँ के प्रेशर एंड आवाज़ कहीं कुछ प्रॉब्लम ना हो जाए, माइंड सेट नहीं रख पा रहा हूँ। तो राज, मैं कहना चाहूँगा कि जैसे आप अभी लाइव टेस्ट दे रहे हैं और मैंने जो आज 8:30 PM पे एक टेस्ट करवाया था, तो क्या है कि आपको अपने आप को मतलब कि इतना माइंड को ये कंसंट्रेट करना है कि आपके लेफ्ट राइट आगे पीछे जो बैठे हुए हैं उनसे आपको कोई मतलब ही नहीं रखना है। आपको माइंड कंसंट्रेट करना है अपने पैसेज पे, क्या आवाज़ हो रहा है नहीं हो रहा उस पर कुछ सोचना ही नहीं है। आप अपने आप को केंद्रित कीजिए अपने पैसेज के ऊपर और डेमो टेस्ट के दौरान ही अपने आप को कंट्रोल कर लीजिए। प्लस लेफ्ट राइट में जो बैठे हुए बच्चे हैं उनसे आपको बात भी नहीं करना है। जो बात करना है इन्विजिलेटर से बात कीजिएगा, कोई भी स्टूडेंट से नहीं, क्योंकि उनका अगर कुछ प्रॉब्लम होगा तो वो आपको डिस्टर्ब करेंगे। कभी बोलेंगे भैया मेरा ये देखिए ना ये हो रहा है, तो इसलिए किसी से बात नहीं करना, आपको खुद से और इन्विजिलेटर, उसके बीच में कोई नहीं। और माइंड कंसंट्रेट करके दीजिएगा तो कोई दिक्कत नहीं होगा। समझिएगा कि मैं RKC नवादा पर जो टेस्ट दे रहा हूँ वैसे ही दे के निकलना है। ठीक है, और कोई दिक्कत नहीं होगा। स्टार्टिंग का 1-2 मिनट अगर आपके पास स्पीड अच्छा है तो थोड़ा सा स्लो करके चलिएगा, क्योंकि शुरू में हेजिटेशन होता है, तो उस हेजिटेशन को दूर करने के लिए थोड़ा सा स्लो रखेंगे तो चलेगा। क्योंकि वहाँ पर जो आपको आवाज़ का डर लग रहा है ना, तो उस आवाज़ का डर को तो आप अपने से ही दूर कर सकते हैं, आपको कोई इसमें हेल्प नहीं कर सकता है। ये आपका खुद का सोच है, तो इस खुद के डर को आपको खुद से हटाना है। ठीक है अनु, सर ये बता दीजिए कि एग्ज़ाम में मॉक में क्या करना होगा, फॉक्स वाला पैसेज लगा कर टाइप करके देखना है या उनका जो मॉक पैसेज होगा वो। तो देखिए अनु, मेरा कहना है कि जो वो मॉक में देंगे उसको हम ट्राई करेंगे। ठीक है, और उस ट्राई के दौरान हम अपने की को चेक कर लेंगे कि
हमारा की का कौन कौन सा बटन सही है कीबोर्ड का नहीं। अगर कोई बटन में फॉल्ट है तो इन्विजिलेटर से बात करेंगे और इसको हम लोग क्लियर करेंगे, ठीक है। मॉक टेस्ट के दौरान ही हमें सब चीज़ें पर चेक कर लेना है, माउस मेरा अच्छा काम कर रहा है कि नहीं, माउस का स्क्रॉल बटन सही है कि नहीं, कीबोर्ड के जो पीछे के दोनों हुक हैं उसे देख लेना है। तो ये सब चीज़ को चेक करते हुए हमें आगे बढ़ना है, ठीक है अनु। उसके बाद जब हमारा 10 मिनट का मॉक टेस्ट क्लियर हो जाएगा डेमो वाला, तो हमें आएगा 5 मिनट का एक ब्रेक मिलेगा। देयर विल बी ऑल्सो ए ब्रेक टाइम ऑफ 5 मिनट्स आफ्टर द मॉक टेस्ट। कैंडिडेट कैन यूज दिस टाइम टू गेट देयर क्वेरी रिजल्व फॉर एनी फॉल्टी सिस्टम कीबोर्ड और माउस। कि 10 मिनट के दौरान जो आपको अगर कुछ फॉल्ट है तो आप तो उसी समय बोले, अगर नहीं उस में बोल पाए तो ये जो 5 मिनट्स आपके पास है इस दौरान आपको अपने कीबोर्ड सिस्टम माउस कोई भी तरह का अगर फॉल्ट है तो आप इन्विजिलेटर से बात कर सकते हैं, क्योंकि एक्चुअल टेस्ट स्टार्ट होने के बाद आपका कुछ भी नहीं कोई सुन पाएगा, ठीक है। तो मॉक टेस्ट, डेमो और 5 मिनट मतलब कि 15 मिनट आपके पास है जिसमें कि आपको जो भी चेक करना है कर लीजिए, उसके बाद आपको टाइम नहीं मिलेगा, ठीक है। फिर हमारा स्टार्ट होगा एक्चुअल जो हमारा टेस्ट होगा वो 10 मिनट का। द एक्चुअल टाइप टेस्ट विल बी गिवन आफ्टर द ब्रेक टाइम एज द पार्ट ऑफ द इंफॉर्मेशन गिवन बिलो एज एप्लीकेबल टू द कैंडिडेट एंड टेस्ट रेस्पेक्टिवली। पैसेज व्यू इन 5 लाइन की आपका पैसेज जो है ना अप्रॉक्स 5 लाइन में दिखेगा, हो सकता है 6 लाइन दिख जाए, पर मेरा जैसा अभी तक का जानकारी है कि आपको 5 लाइन में ही दिखेंगे। एक्चुअल टाइप पैसेज स्क्रीन शो 2 पार्ट, आपका जो पैसेज है वो 2 पार्ट में शो करेगा, एक मास्टर टेक्स्ट बॉक्स में और एक अनदर यूजर टेक्स्ट बॉक्स, ठीक है। तो आपको स्क्रॉल 3 से 4 बार करने हैं, मिनिमम 3 मैक्सिमम 4 टाइम्स, उससे ज़्यादा नहीं करना होगा। पैसेज का जो क्वेश्चन है वो एग्जाम में फिक्स है 1750 की रिप्रेशन, ठीक है। आपको 1750 की डिप्रेशन मिलेंगे, आपको वो एकदम फिक्स किया हुआ है, उसमें कोई डाउट नहीं है। आपको एसएससी ने भी नोटिस क्लियर करके दिया है, इसलिए कोई इसमें आपको डाउट होना ही नहीं है। आपको एक्चुअल टेस्ट के दौरान ना ही इंटर का यूज होगा ना ही टाइप का यूज होगा, ये भी एकदम क्लियर है। स्क्रॉल माउस से करना है, ऊपर का जो टेक्स्ट बॉक्स हमारा है मास्टर वाला, वहाँ पे आपको माउस से स्क्रॉल करना है। माउस बटन का लेफ्ट क्लिक, बीच का स्क्रॉल बटन बंद होता है, ठीक है। लेफ्ट क्लिक को हम लोग बाएं साइड से क्लिक करके स्क्रॉल करेंगे। उसके बाद क्या कि स्पेस जो है हमारा लिमिट है, ये आपको ध्यान रखना कि स्पेस बार लिमिट है आपके मास्टर टेक्स्ट बॉक्स के आधार पर। मास्टर टेक्स्ट बॉक्स में जितने स्पेस टू स्पेस हैं वो हमारे वर्ड में काउंट होंगे, इसलिए आपका स्पेस बार लिमिट है, ठीक है। उसके बाद है कि ईरर जो अलाउ है वो 7% अनरिजर्व्ड का है, अदर्स के लिए 10% है। तो आपको उसी हिसाब से काम करना है कि कितना ईरर हम कवर करेंगे कि हमारा काम हो जाएगा। तो जो अनरिजर्व्ड वाले हैं वो 7% के हिसाब से अपना काम करेंगे। तो 7% का मतलब होता है लगभग 122 कैरेक्टर मिनिमम, मैक्सिमम तो ज़्यादा हो गया 135। तो 122 है। तो आप क्या है कि जिनका स्पीड कम है, अब यहाँ पे आप सुनिए एकदम ये बहुत ही ज़रूरी बात है कि जिनका स्पीड कम है वो तो जो अपना स्पीड है वो स्पीड बना करके मारेंगे कि उनका ज़्यादा से ज़्यादा लाइन कवर हो सके। गलतियाँ जो है वो 7% तक अलाउ है। बाई चांस वो 1750 के जो हमारे की वहाँ पे दिए गए हैं डिप्रेशन, आपको अगर 1700 तक ही पहुँचते हैं और आपका एक्यूरेसी 100% है तो आपका टाइपिंग क्वालिफाई कर जाएंगे। आपका जो नीचे का लाइन छूटेगा 1-2 वो आपका एरर में काउंट होगा और आपको टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई हो जाएंगे, उसमें कोई नो डाउट, ठीक है। जब टाइपिंग आपका हो जाएगा तो फिर आपके पास आपको क्या 3 मिनट का फिर एक ब्रेक है जहाँ पर कि आपसे कुछ आपसे रिलेटेड कुछ क्वेश्चन रहेंगे जिसे आपको वहाँ पे क्लियर करना है। जनरली पिछली बार मदर्स नेम के बारे में पूछा गया था, तो जिसे आप लोग को कैपिटल लेटर में टाइप करके उसको सबमिट करना है, ठीक है। इसमें कोई अब दिक्कत नहीं है। प्लस अब देखिए जो हम लोग एक्चुअल टेस्ट की बात कर रहे हैं, अब मैं आपको उस पर ला रहा हूँ, ठीक है, कि एक्चुअल टेस्ट जो हमारा होगा वो कैसा होगा, क्या करना होगा, ये मैं आपको एक दिखा रहा हूँ। जो एक्चुअल टेस्ट मैं ये नहीं कहता हूँ कि एकदम हूबहू यही मिलेगा, पर 99% चांस है कि आपको ऐसा ही वहाँ पे एक स्क्रीन मिलेगा, ठीक है। तो मैंने आपको बताया कि ये आपका माउस है, ठीक है। ऊपर का जो ये पोर्शन है इसे मास्टर टेक्स्ट बॉक्स बोलते हैं। ऊपर का ये जो पोर्शन है ये मास्टर टेक्स्ट बॉक्स है, नीचे का जो ये पोर्शन है ये यूजर टेक्स्ट बॉक्स है। मतलब कि यूजर जो टाइप करेंगे वो यहाँ शो करेगा। आपका जो टाइम है यहाँ ऊपर में राइट साइड में ऊपर में कॉर्नर में रहेगा। आपका सबमिट का बटन जो है वहाँ पे हाईलाइटेड नहीं रहेगा, वो आपका 10 मिनट के बाद ही हाईलाइट होगा। आप 10 मिनट के बिफोर टाइपिंग टेस्ट को सबमिट वहाँ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। आप जब हम टेस्ट को जब करेंगे यहाँ पे जब टाइप शुरू करेंगे तो हमारा टाइम स्टार्ट हो जाएगा, वहाँ पे ऑटोमेटिक स्टार्ट होगा, क्योंकि 5 मिनट के बाद जो अगला टाइम आता है वो खुद से स्टार्ट हो जाता है। तो आपका ये तरीका है, आप क्या यहाँ पे माउस का लेफ्ट क्लिक करके इसे आप स्क्रॉल कर सकते हैं, या तो इस के थ्रू कर सकते हैं या आप ये जो एक है ये भी आपको चलेगा, ठीक है।
तो आपको क्या कि ये दोनों एरो काम करेंगे। ज़्यादा कन्फ्यूजन है तो आप इसके थ्रू कर सकते हैं। ये आपका स्क्रॉलिंग करता है। तो जनरली देखिए कि अभी अगर हमारा ये कॉमन यहाँ है तो अगर ये मिलियन तक है तो मिलियन तक अगर हमारा इसको अगर मैं ये करता हूँ तो ये हमारा 1 टाइम, फिर मस्ट से लेके हमारा एज ए तक है, मैंने फिर ये किया तो ये दूसरा हुआ, और ये तीसरा हमारा आइडियल तक आपका बेटर आइडियल। उसका फिर चौथा में हम लोग जब इसे ये करेंगे तो ये आपका यहाँ पे आपको उड तक आया, तो ये 3 टाइम्स हुआ। चौथा में आपका यहाँ पे थोड़ा सा आएंगे, ठीक है। फर्स्ट टाइम तो आपका ये ऑलरेडी शो करता है, इसलिए फर्स्ट को तो आपको गिनना नहीं है। तो यानी कि आपका स्क्रॉल जो है वो 3 से 4 बार होगा, मिनिमम 3 मैक्सिमम 4। आपको जो टेस्ट मिलेंगे वो ये मास्टर टेक्स्ट बॉक्स रहेगा। सपोज दैट कि आपने सारा पैसेज टाइप कर लिया और जब आप नीचे पहुंच रहे हैं तो आप देखेंगे कि हो सकता है कि आपसे यहाँ द के पास ही कर्सर हमारा रुक गया। पैसेज जब टाइप कर रहे हैं तो वो क्या है, लास्ट का जो स्पेस है ना वो ओवरलैप कर रहा है एक दूसरे पे। तो आप ये समझ लेना कि अगर हमारा पहले से अपीयरेंस नहीं टाइप हो रहा है तो ये क्लियर है कि आपसे ऊपर में कहीं पे एडिशनल वर्ड टाइप हो गए हैं। तो अगर आपके पास टाइम है तो उस एडिशनल वर्ड को आपको जाके खोज के निकालना होगा, तो उसे आपको मिलाना होगा। मिलाकर उस एडिशनल वर्ड को हटाने होंगे बैक स्पेस से हटा करके फिर जब आप नीचे यहाँ आएंगे तो ये आपका प्लेस अपीयरेंस जो बचा हुआ वो टाइप हो जाएगा। तो इसलिए जिनके पास भी टाइम अगर बच रहा है, जो लोग टाइम अपना फुल कंज्यूम करना चाहते हैं, क्योंकि विदाउट बिफोर टाइम आपका ये टेस्ट सबमिट नहीं होगा, तो जिनके पास स्पीड है वो अपना बहुत ही अच्छे से बारीकी से एक एक शब्द को मिला कर चलें और कोशिश करें कि आप टाइपिंग करते के दौरान ही उसे सुधारते चले जाएं, क्योंकि इसमें स्पेस लिमिट है, बैक स्पेस लिमिट नहीं है। बैक स्पेस आप जितना दबा सकते हैं, बैक स्पेस यूज करके आपका ये जो टेस्ट है 100% एक्यूरेसी के साथ आप दे सकते हैं, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा। उसके बाद फिर मैं बताता हूँ कि स्पेस आपका जब ख़त्म हो गया तो यानी कि पैसे आपका समाप्त हो गया, ठीक है। अगर कोई वर्ड बचा हुआ है तो उसके लिए भी मैंने बता दिया कि आपको एडिशनल जो शब्द आएंगे वो रहेंगे, ठीक है। आपको कुछ भी चीज़ अगर एडिट करना है तो हमारे इंस्ट्रक्शन में भी दिया हुआ है कि एरो की और बैक स्पेस से दोनों लेकर के हम कर सकते हैं। आप देखिएगा डेमो टेस्ट के दौरान अगर आपका माउस से भी क्लिक हो रहा है यूजर टेस्ट बॉक्स में या नीचे वाले में और वहाँ पर कर्सर आपका आ जाता है, तो आप अगर वहाँ डिलीट कर पा रहे हैं डेमो टेस्ट के दौरान तो आप वही चीज़ ओरिजिनल में भी यूज़ कर लीजिएगा जो हमारा एक्चुअल टेस्ट आएगा, ठीक है। इसमें कोई दिक्कत नहीं है। डेमो के दौरान आपको चेक कर लेना है कि हमारा माउस काम कर रहा है कि नहीं नीचे वाले बॉक्स में। अगर वो काम कर रहा है तो ये चीज़ आपका एक्चुअल वाला में अच्छा से काम कर जाएगा, नहीं तो एकदम क्लियर है कि आपको जो डेमो के ये मतलब जो एडिट करना है वो एरो की और प्लस बैक स्पेस की, उसके अलावा कोई काम नहीं करेगा अभी तक, जैसा सब इंस्ट्रक्शन में भी आ रहे हैं। तो आप क्या है कि डेमो के दौरान इसको चेक कर सकते हैं कि आपका माउस से वहाँ पे क्लिक हो रहा है कि नहीं, ठीक है। इस चीज़ को क्लियर कर लेना है। उसके बाद फिर हम आते हैं और भी क्या प्रॉब्लमें हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ। ये तो हमारा हो गया टेक्स्ट का कि आपको 10 मिनट क्लियर है कि 10 मिनट में इसको सबमिट करना है। ये आपको मैं सबको एक फिर सलाह दे रहा हूँ कि जिनका बहुत ज़्यादा स्पीड है, बहुत अच्छा मारते हैं, 50, 55, 60 मार रहे हैं, तो भाई आप एक चीज़ ध्यान रखना कि आपको इस टेस्ट में 50 मारो या 60 मारो, आपको 35 के ही स्पीड आएंगे, क्योंकि यहाँ पे टाइम फिक्स है 10 मिनट। बिफोर 10 मिनट आप टेस्ट सबमिट नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए आप अपना बेस्ट से बेस्ट दें, ठीक है। प्लस क्या है कि जिनका स्पीड कम है और बहुत मुश्किल से वो स्टॉक पूरा कर पा रहे हैं, तो वो क्या है कि फास्ट टाइप करें, फास्ट एडिट करें और सबसे लेट में सबमिट होगा। तो टाइम का सबमिट का तो पंगा नहीं है, तो इसलिए वो अपने आप को ये कर लें माइंड मेकअप कि मुझे ऐसा टाइप करना है कि एक्यूरेसी मेरा बढ़िया से बढ़िया हो, तो साथ में सुधारते जाएंगे तो आपका ज़्यादा अच्छा होगा। प्लस कैरेक्टर टू कैरेक्टर पढ़िएगा तो एरर होने का बहुत कम चांस है। जैसे अगर दिस है, मान लिया कि अगर हमारा ये यहाँ पे दिस दिख रहा है, तो अगर इस दिस को टाइप करना है तो THIS दिस स्पेस IS इज स्पेस A स्पेस GOOD गुड, तो क्या एक एक कैरेक्टर करके अगर हम पढ़ते हैं तो आपका एक्यूरेसी 100% सही होगा और आपको बहुत अच्छा से टाइप होगा, ठीक है। ये तो हुआ हमारा कि टेक्स्ट का पोर्शन, ठीक है। अब है हमारा कि इंस्ट्रक्शन, जो मैंने आपको अभी बताया था कि आपको ये SSC ने क्लियर किया हुआ कि 1750 की डिप्रेशन आपको इंग्लिश में मिलेंगे। यही आपको फोकस करना है, 1750 की डिप्रेशन, यानी कि 1750 कैरेक्टर ही आपके स्क्रीन पर डिस्प्ले होंगे, उससे ना कम ना ज़्यादा, ठीक है। एकदम क्लियर है कि कैंडिडेट कैन ओनली टाइप द इक्विवेलेंट नंबर ऑफ वर्ड्स गिवन इन द मास्टर टेक्स्ट बॉक्स। एकदम क्लियर है, कोई भी इसमें डाउट नहीं है कि आपको उतना ही टाइप कर पाएंगे जितना आपका मास्टर टेक्स्ट बॉक्स में मिला है, ठीक है।
कम्बिनेशन ऑफ अल्फा न्यूमेरिक की फॉलोड बाई द स्पेस इज टर्म एज वन वर्ड, कि आपका जो अल्फा न्यूमेरिक की है वो एक स्पेस के साथ मिलेगा तो वो एक वन वर्ड काउंट करेगा, ठीक है। उसके बाद कहा था कि आफ्टर टाइपिंग गिवन नंबर ऑफ वर्ड इन द मास्टर टेक्स्ट बॉक्स द स्पेस बार विल नॉट अलाउ फर्दर टाइपिंग ऑफ एडिशनल वर्ड, कि अगर आपका जो स्पेस बार लास्ट तक चला गया तो आपको एडिशनल वर्ड टाइप नहीं करने देगा। फॉर एग्जाम्पल, इफ देयर आर 500 वर्ड इन द मास्टर टेक्स्ट वर्ड कैंडिडेट कैन ओनली टाइप 500 बार word after the test space bar will not allow the candidate to give any additional words। तो ये क्लियर है कि अगर आपका स्पेस बार नीचे स्टॉप हो जा रहा है और मान लिया कि ये मेरा लिखना बच गया और मेरा नीचे बस स्पेस काम नहीं कर रहा, वो ओवरलैप कर रहा है एक दूसरे पे, तो इतना क्लियर हो जाइए कि आपका ऊपर में कुछ एडिशनल वर्ड आ गए हैं जिसके चलते नीचे टाइप नहीं हो रहा है। तो अगर आपके पास समय है तो उसे जाके एडिट करें, सुधारें, ठीक है। इसलिए अपना बेस्ट एक्यूरेसी दीजिएगा, इसमें कोई डाउट नहीं। ये मौका बहुत मुश्किल से मिलता है, इस मौका को जाया मत होने दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद ये कहा था कि इन केस कैंडिडेट्स टाइप एडिशनल वर्ड्स और रॉन्ग वर्ड्स देयर बाई एग्जॉस्टिंग द अलाउड नंबर ऑफ वर्ड्स बिफोर कंप्लीटिंग द मास्टर टेक्स्ट, कि वही है कि अगर एक्स्ट्रा हो गया तो आपको वो कंप्लीट करने नहीं दे रहा, दे में यूज एरो की और बैकस्पेस की, कि आप एरो की और बैकस्पेस की को यूज़ कर सकते हैं करेक्ट रॉन्गली टाइप वर्ड को यूज़ करने के लिए, रिमूव एडिशनल टाइप वर्ड को बिफोर प्रोसीडिंग टू कंप्लीट, कि आपको कंप्लीट टेस्ट करने के पहले आप इस चीज़ को यूज़ करना है। तो एकदम क्लियर है कि एरो की और बैकस्पेस की आपका यूज होगा एडिटिंग करने के लिए, ठीक है। तो इसमें कोई डाउट नहीं है। डेमो के दौरान हम टेस्ट कर लेंगे कि हमारा माउस भी उस जगह पे कर्सर के दौरान सुधारने के लिए काम कर रहा है कि नहीं। अगर करता है तो वो एक्चुअल में यूज़ करेंगे, नहीं करता है तो ये जो इंस्ट्रक्शन दिया है एकदम क्लियर है अंडर सेक्रेटरी का कि आपको एरो की और बैकस्पेस की यूज होगा, ठीक है, और कोई दिक्कत नहीं है इसमें। कैंडिडेट में नोट द प्रिंट आउट ऑफ द टाइप टेस्ट विल नॉट बी टेकन आफ्टर द स्किल टेस्ट टाइपिंग टेस्ट, कि आपको कोई भी प्रिंट आउट विल नॉट बी टेकन, आपको नहीं मिलेगा लेने के लिए, ठीक है। बाकी सब कुछ सही है। कैंडिडेट अपेयरिंग हिंदी इंग्लिश वो भी सही है, कोई दिक्कत नहीं है। ये डेमो वीडियो फॉर द सीड आपको साइड पे डेमो वीडियो दिया ही गया है, वो लगभग सभी लोग देख चुके हैं, इसलिए कोई इसमें दिक्कत नहीं है। अब हम आते हैं आज का एक कि आज जो हमने एक लाइव टेस्ट इन प्रेशर लिया सबसे, जो यहाँ पर आज एक लाइव टेस्ट हुआ, तो मैंने क्या है कि एक लाइव टेस्ट करवाया जिसमें कि 350 वर्ड थे और 1750 स्ट्रोक की डिप्रेशन को मैंने वहाँ पर दिया था, जो सभी लोगों ने लगभग टाइप किया। तो पहला एक है जितीशा चौधरी, ये जाट नगर मथुरा रोड सादाबाद की हैं, इन्होंने 1 ईयर के साथ अपना टाइपिंग किया, ठीक है। ये क्या है टाइम से बिफोर टाइप किए, तो इन्होंने क्या है कि अपना दिखाया कि उनका ग्रॉस स्पीड ये है। पर मैं एसएससी के हिसाब से चलता हूँ, जो मेरा ये है कि एसएससी जो रूल फॉलो करेगी कि आपको 10 मिनट ही मिलेंगे, आप बिफोर नहीं कर सकते हैं। तो मैं अपने रिजल्ट में उसको ये क्लियर कर रहा हूँ कि आपका ये 35 और 1 ईयर के चलते ये 34.9 हुआ, तो कोई दिक्कत नहीं है, आप पास हैं। मुकेश भारद्वाज, इन्होंने भी टेस्ट दिया है, इनका 1749 स्टॉक है, 35 ग्रॉस है और नेट में आपका 34.9 है। इन्होंने भी एक गलती किया है, ये भी एसएससी पास है, ठीक है। उसके बाद है ये है दिनेश कुमार यादव, ये है आपको बुढ़ैज जलेसर रोड, इन्होंने भी 1750 स्टॉक की टाइप किया है, 1 ईयर इनका भी है। तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा है, आप बढ़िया है, कोई परेशानी नहीं होगी। जितेंद्र कुमार ये जमुई से हैं, इन्होंने 1749 स्टॉक टाइप किया, 1 ईयर है। ये क्या है देखिए, मैं यही कहता हूँ सबको करने के लिए, इन्होंने फुल टाइम कंज्यूम किया 100% 10 मिनट, तो इसी के चलते एसएससी के भी आधार पर इनको 35 का है और स्टूडेंट के आधार से भी इनको 35 का है। तो 1 ईयर को मैंने नहीं रखता, वो जस्ट लाइक 100% ही ईयर है। उसके बाद ये विक्रम कुमार पकरी वर्मा और के हैं, ये क्या है गलत टाइपिंग कर रहे हैं और गलत लिंक का यूज़ कर रहे हैं, ये हाईलाइटेड वर्ड को टाइप कर रहे हैं, क्योंकि हाईलाइटेड वर्ड के चलते ये अपना टाइपिंग दे रहे हैं यहाँ पर, जो मुझे इसलिए क्लियर हो रहा है कि जो हाईलाइटेड वर्ड से टाइप करते होंगे उनका यहाँ पे ये स्पीड नहीं आ रहा, तो ये रॉन्ग लिंक यूज़ करके हमें दिखा रहे हैं, जो कि गलत है। आपको अभी भी 1 दिन का समय है, अपने आप को सुधार के सही जगह है, एसएससी में हाईलाइटेड वर्ड नहीं चलता है। उसके बाद आइए उदित अग्रवाल, ये हैं आपको उदित अग्रवाल चामुंडा सोसाइटी रामेश्वर दास आश्रम, इन्होंने भी 1750 स्टॉक टाइप किया है, 1 मिनट का इनके पास भी गलती है, ये भी समय से पहले सबमिट करने वाले हैं। तो उदित आपके पास 1 डे का मौका है, अपना फुल टाइम को एग्जॉस्ट करके ये जो 1 ईयर भी आ रहा है इसे भी ट्राई करके आप 0 ईयर ला सकते हैं, और आप बहुत सारे टेस्ट में लाए भी हैं हमारे पास। तो आपका ये जो टेस्ट का परफॉर्मेंस है बहुत अच्छा है,
और बहुत बढ़िया है, और आपका एसएससी टाइपिंग क्वालिफाई होगा 100%, कोई इसमें डाउट नहीं है। एक है ये अनिल शर्मा, जामताड़ा झारखंड। अनिल शर्मा आपका भी क्या 1747 स्टॉक आपने टाइप किया, 35 है, और आपका नेट है 34.9, ईरर 1 है। आपने क्या समय से देखिए पहले टाइप किया, ठीक है, समय से पहले टाइप किया, और आपका 3 स्टॉक का कोई एक ऐसा वर्ड है जो कि आपने गलत किया, जिसके चलते आपका यहाँ पर स्टॉक कम हुआ, पर उससे कोई दिक्कत नहीं है। आपका जब हमारा 22 के समथिंग ईरर माफ है, तो ये तो मिनिमम ईरर माफ है, ऐसे तो 35 वर्ड तक माफ होगा, तो इसलिए कोई दिक्कत नहीं है। अनिल शर्मा बहुत बढ़िया है, और अच्छा से कीजिए। और मेरा आप लोग जो भी फास्टर है उनसे एक रिक्वेस्ट है कि आप अपने आप को एक दिन के लिए विद इन टाइम वाला काम कीजिए, मतलब एकदम 10 मिनट टू 10 मिनट मौका है, 1 मिनट का, 1 दिन का समय है आपके पास, 10 मिनट का फुल यूज़ कीजिए। अब आइए, ये हैं एक एक्सट्रीम इंजिमा, ये फ्रॉम न्यू दिल्ली से हैं, इन्होंने 1748 का की डिप्रेशन किया है, और 2 ईरर के साथ है। ये भी क्या है, समय से पहले मारने वाले हैं, देख लीजिए 38। तो मैं बस आपको यही कहूँगा कि अपने आप को सुधार के 100% एक्यूरेसी दीजिए ना, और अच्छा होगा आपके लिए। अब आइए है हिमांशु कुमार फ्रॉम मनसा, ठीक है, आपका 1750 स्टॉक है, बहुत अच्छा, आपने फुल स्टॉक टच किया, 35। आपने हिमांशु बहुत अच्छा टाइप किया है। आप मुझे वो दूसरा कैंडिडेट मिले हैं जिन्होंने फुल टाइम कंज्यूम किया और 2 ईरर लाया, बहुत बढ़िया है, एकदम 100% श्योर है कि आप लोग का लाइन नहीं छूटेगा, क्योंकि आप फुल टाइम यूज कर रहे हैं, एकदम एक एक वर्ड, एक एक कैरेक्टर, एक एक स्टॉक को टच कर रहे हैं, इसलिए बहुत अच्छा है हिमांशु, और बेस्ट ऑफ लक ऑफ योर टाइपिंग टेस्ट। ये है जय एमपी फ्रॉम CHSL, इनका MP से हैं, और इन्होंने भी 1750 स्टॉक टच किया है। ये भी क्या है, हमारे इंस्ट्रक्शन को फुल्ली फाइनल कर रहे हैं, और ये 10 मिनट फुल्ली कंज्यूम कर रहे हैं, 2 ईरर है, 100% क्वालिफाई हैं, कोई डाउट नहीं है। जय बहुत बढ़िया। चीकू राज फ्रॉम गया, ये 1746 स्टॉक टच किए हैं, इन्होंने क्या है 1-2 वर्ड का मिसिंग किया, मतलब कि 4 का की स्टॉक इनका अभी तक की डिप्रेशन जो है कम है, इसको थोड़ा सा ध्यान दीजिए, और बहुत अच्छा है। चीकू आपने फुल 10 मिनट यूज़ किया है, आप मेरा रूल को फॉलो कर रहे हैं, बहुत बढ़िया है, बहुत अच्छा, बहुत सुंदर। अब आइए, ये है विनायक चौबे फ्रॉम सौसा पूर्णिया, इन्होंने भी फुल टाइम यूज़ किया है 10 मिनट का, और इन्होंने भी अपना बेस्ट दिया है, बहुत अच्छा है विनायक चौधरी, बहुत बढ़िया। गौरव कुमार फ्रॉम न्यू दिल्ली, आपका भी 34 आपने समय से बिफोर टेस्ट को सबमिट किया, आपका की डिप्रेशन जो है 2 कम है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा है। अब आइए एदिस, ये है फ्रॉम बिंदापुर, आपने भी फुल टाइम यूज किया है, 1749 स्टॉक है, 2 ईरर है, बहुत बढ़िया है, और बहुत अच्छा आपका टाइपिंग है। इसी तरीके से अपना टेस्ट वहाँ दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं होगा। दीपक शर्मा फ्रॉम आगरा, इन्होंने भी 35 फुल स्टॉक टच किया है, 35, 34.7, 3 ईरर है आपका, 3 ईरर नॉमिनल है, कोई दिक्कत नहीं है, पर आपने टाइम से पहले सबमिट किया। तो मेरा आपसे ये रिक्वेस्ट है दीपक कि 1 दिन से 2 दिन आपके पास है टाइम, अपना फुल टाइम कंज्यूम कीजिए और अपने आप को सुधारिए, और ऐसा कीजिए कि ये 0 ईरर आ जाए, 35 0, 100% एक्यूरेसी, ठीक है दीपक। सौरभ कुमार फ्रॉम मुजफ्फरपुर, 1743 स्टॉक, आपका क्या है कि कुछ वर्ड में गलतियां हुई हैं जिसके चलते ऐसा ये प्रॉब्लम है, तब भी बढ़िया है, 3 ईरर है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया, कोशिश कीजिए और बढ़िया हो, 1 डे आपके पास है। यूजे पाठक फ्रॉम सारण, इन्होंने 1750 का स्टॉक मारा है, 35, इन्होंने भी फुल टाइम यूज़ किया है, 3 ईरर है, बहुत अच्छा है, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। हे सौरभ फ्रॉम बरही, इन्होंने भी 1749 का किया है, 1 की डिप्रेशन कम है, कोई बात नहीं, 35 फुल्ली, 3 ईरर नॉमिनल है, बहुत अच्छा है सौरभ, और कोई दिक्कत नहीं होगा आप लोग। अमन फ्रॉम झारखंड, इन्होंने भी 3 ईरर किया है, 1746 की डिप्रेशन का टाइप हुआ है, 35, बहुत अच्छा है अमन, बहुत सुंदर। ये है विजन प्रसाद फ्रॉम कोलकाता वेस्ट बंगाल, इन्होंने भी फुल टाइम कंज्यूम नहीं किया है, मुझे लगा कि फुल टाइम कंज्यूम, पर इन्होंने क्या है पहले सबमिट किया है। पहले सबमिट करने से कोई फ़ायदा नहीं है, आपको कोई इसका बेनिफिट नहीं मिलेगा, आपको बस बेनिफिट मिलेगा तो आपका 100% एक्यूरेसी पर, तो इसलिए प्रयास कीजिए और अपना बेस्ट दीजिए, 100% एक्यूरेसी लाइए। विजन प्रसाद। रोशन फ्रॉम गया, 1750 स्टॉक है, इन्होंने भी क्या टाइम से पहले सबमिट किया। मैं अभी भी बार बार बोल रहा हूँ कि 1 से 2 दिन अपना फुल टाइम कंज्यूम कीजिए और अपना बेस्ट दीजिए, ठीक है रोशन, बहुत बढ़िया। अभिषेक फ्रॉम कोलकाता, इन्होंने, इनका भी CHSL का है और ये WPSC के भी स्टूडेंट हैं,
इनका भी ये भी क्या है, फुल टाइम कंज्यूम करते हैं और बहुत अच्छा है। 4 ईरर नॉमिनल है, बहुत बढ़िया। आदित्य फ्रॉम राजस्थान, इन्होंने भी फुल टाइम कंज्यूम किया है और बहुत अच्छा टाइपिंग किया है। 4 ईरर है, नॉमिनल है, बहुत बढ़िया आदित्य, बहुत सुंदर। उसके बाद ये मनमिंदर फ्रॉम आगरा, ये क्या है, टाइम से बिफोर टाइप करने वाले हैं, जो यहाँ बता रहे हैं इनका 42। तो थोड़ा सा कंट्रोल कीजिए, 5 ईरर है। थोड़ा सा जब समय है आपके पास तो फुल टाइम यूज कीजिए ना, और ईरर को ढूंढ के उसको ख़त्म कीजिए, साथ के साथ टाइप करेंगे तो ईरर नहीं आएगा। अब है ये स्वरूप सोम गुप्ता, ये 1747 की डिप्रेशन किए हैं और ये भी समय से पहले मारने वाले हैं। समय से पहले मारने से कोई फ़ायदा नहीं है। स्वरूप अपना फुल टाइम कंज्यूम कीजिए, ईरर को 0 में लाइए, 1 में लाइए, ईरर कम कीजिए जितना कम से कम हो सके, ठीक है। ये अब एक है साहिल न्यू एरिया, 1744 स्टॉक मारे, 6 की डिप्रेशन कम है आपका, 5 ईरर है, अच्छा है, बहुत बढ़िया है। और आप लोगों ने ये टाइम का जो प्रेशर को किल किया है, बहुत बढ़िया सुंदर किया है, बहुत अच्छे। अब ये शुभम सौरभ, ये हैं बरमसिया देवघर झारखंड, इन्होंने भी फुल टाइम कंज्यूम किया है, 5 ईरर है, बहुत अच्छा है। शुभम सौरभ बहुत सुंदर। अब ये सचिन कुमार रजौली बिहार, इन्होंने 1739 की डिप्रेशन लगाया है, ठीक है, यानी कि लगभग 11 की डिप्रेशन का कम है, 5 ईरर है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया टाइपिंग है। और अच्छा कीजिए, बढ़िया है, बहुत सुंदर सचिन। इतना प्रेशर में इतना बढ़िया सुधार लाना बहुत मायने रखता है। अब ये हैं ITS MP पुष्पाल 12, ये है मध्यग्राम नवरत्र, इनका क्या, ये भी क्या टाइम से बिफोर इन्होंने टेस्ट को सबमिट किया है। 1750 का की डिप्रेशन तो सही है, ये 37 है, 5 ईरर, थोड़ा सा और कंट्रोल कीजिए, ठीक है। अभिषेक गौतम, ये हैं रामनगर अलीगढ़ UP, इन्होंने भी फुल टाइम कंज्यूम किया है और 6 ईरर है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया है अभिषेक, बहुत सुंदर। विवेक कुमार फ्रॉम चाकंद, 1747 की डिप्रेशन, 6 ईरर, कोई दिक्कत नहीं है, फर्स्ट क्लास, कोई परेशानी नहीं होगा। कुश कुमार फ्रॉम नवादा, 1744 की डिप्रेशन, 6 ईयर, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा। सुमित्रा दास, ये हैं उड़ीसा से, इन्होंने भी 1749 स्टॉक लगाया है और 7 ईयर है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया है और आशा करता हूँ कि आपका रिजल्ट अच्छा होगा। अरशद आलम फ्रॉम रांची, ये भी अपना बेस्ट देते हैं और बहुत अच्छा कर रहे हैं। 1748 की डिप्रेशन है और फुल टाइम कंज्यूम किया, 7 ईयर, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा। राज कमलम, ये आपका 1748 स्टॉक, 8 ईयर, कोई परेशानी नहीं है। टाइम तो आपका बच रहा है, आप समय से बिफोर टेस्ट सबमिट करने वाले आदमी हैं, ये देख लीजिए, बिफोर टाइम आप बिफोर कर रहे हैं तो भाई फुल टाइम कंज्यूम कीजिए ना, और की को ईरर को कम कीजिए, जो पहले समय से करते हैं वो ईरर को कंट्रोल कीजिए, ठीक है। राजनंदन फ्रॉम नवादा, ये फुल टाइम कंज्यूम कर रहे हैं, बहुत अच्छा है राजनंदन, और बहुत अच्छा प्रोग्रेस भी आपका हुआ है, 9 ईरर है, कोई दिक्कत नहीं है, बहुत बढ़िया, बहुत सुंदर। अभी ये सुशील कुमार फ्रॉम अलवर, 1746 स्टॉक, 10 ईरर। देखिए सुशील, आपका जो यहाँ पे है कि आप टाइम से बिफोर सबमिट करने वाले आदमी हैं, और टाइम से बिफोर करके 10 ईरर क्यों लाएंगे, हम ऐसा काम क्यों करेंगे, हम फुल टाइम कंज्यूम करके ईरर को कम कीजिए ना, ये आपके लिए काम देगा, मेरे लिए नहीं, इसलिए ध्यान दीजिए और अपना फुल टाइम कंज्यूम करके ईरर को कम से कम कीजिए। अमित पटेल फ्रॉम भोपाल, इनका क्या, ये फुल टाइम यूज करते हैं, ठीक है अमित, बहुत अच्छा है। मुझे उनसे ये है कि जो समय से पहले टाइप कर रहे हैं और ईरर ज़्यादा है, वो अपना ध्यान दीजिए, और जिनका समय टू समय अपना नेक टू नेक टाइप हो रहा है उनका ठीक है, बढ़िया है। अब जैसे हम स्पीड नहीं है पर हम इतना तो मारेंगे ना कि हम टाइपिंग क्वालिफाई करें, तो इसलिए बढ़िया अमित, बहुत बढ़िया। अब एक है सॉम दिल्ली, 1747 स्टॉक, 13 ईरर, ठीक है, आपको फुल टाइम कंज्यूम हो रहा है, कोई बात नहीं, पर प्रयास कीजिए और अच्छा करने का, ठीक है। टिंकू रजक फ्रॉम झारखंड, फुल टाइम कंज्यूम कर रहे हैं टिंकू, 14 ईरर है, कोई बात नहीं, अच्छा ही होगा, कोई परेशानी नहीं है, बस ऐसे ही मार के निकल जाएगा, टाइपिंग हो जाएगा। मनीष फ्रॉम सिकंदरा, फुल टाइम कंज्यूम कर रहे हैं, 15 ईरर है, कोई दिक्कत नहीं मनीष, बहुत बढ़िया है। अजय शर्मा फ्रॉम जोधपुर, 1744 35 34, फुल टाइम कंज्यूम करने वाले हैं, ईरर है, ठीक है, मानते हैं कि ईरर है, पर इतना भी ईरर नहीं है कि आप पास नहीं होइएगा, आपका ऐसा ईरर है कि आप पास कर जाएंगे। अब ये हैं रानी कुमारी फ्रॉम जंदाहा, आप क्या है, टाइपिंग के दौरान हड़बड़ाना नहीं है, टाइपिंग बहुत अच्छा आपका है, ठीक है, हम एकदम नेक टू नेक काम कर रहे हैं, तो ठीक है, हमारा सिलेक्शन 7% पे होगा, 6.99 पे मेरा सिलेक्शन होगा, यही ना होगा,
पर हम फुल टाइम करके अपना लाइन मिसिंग तो नहीं कर रहे हैं। अच्छा एरर है, कोई बात नहीं, एरर ज़्यादा है तो है, काम हो जाएगा। चंद्रा कोलकाता, बहुत कम समय में बहुत बढ़िया प्रदर्शन किया है आपने, और आपका जो मैं देखा हूँ कि 3 से 4 दिन में आपने जो ये परफॉर्मेंस लाया है बहुत बढ़िया है, और उम्मीद करता हूँ कि आपका काम हो जाएगा। ठीक है। सोनू चौधरी, ये सोनू चौधरी नागलम सादाबाद 25 रेड है आपका। देखिए ये नहीं हो पाएगा, आपका क्या है, मौका है। अगर आपका कैटेगरी अनरिजर्व के अलावा दूसरा कोई है सोनू चौधरी, तो उम्मीद है कि आपका भी काम हो जाएगा। ठीक है, अगर कैटेगरी आपका चेंज है तो बहुत बढ़िया। अब है ये पुष्पाल प्रसाद सिंह, 33 रेड है। अगर अनरिजर्व के अलावा दूसरा कोई कैटेगरी है तो आपका काम बनेगा, अदरवाइज और मेहनत करना पड़ेगा, ऐसे काम नहीं चलेगा। आकाश भदौरिया, आपका भी आकाश मैं इतना दिनों में देखा हूँ कि बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है आपने, और उम्मीद है कि आपका अनरिजर्व कैटेगरी नहीं है, इसलिए आपका भी काम बनेगा। ठीक है, जिनका अनरिजर्व कैटेगरी से ऊपर हैं, अगर उन्होंने 24 से ऊपर एरर दिया है, 35 से नीचे है, आपका काम हो जाएगा। ठीक है। अब एक हैं स्नीत कौर फ्रॉम बरेली, आपका देखिए 37 एरर है, तो आपका थोड़ा सा मुश्किल है, नहीं हो पाएगा ऐसे में। अभी 1 दिन का समय है, अपने आप को सुधारिए। टाइम अगर बचता है तो फुल टाइम, मतलब कि जिनका नहीं हो रहा है, ठीक है, तो जैसे कि मान लीजिए आप हैं अभी, तो आप अगर आपका नहीं हो पा रहा है तो आप ये ध्यान दीजिए कि ठीक है, मान लीजिए कि हमारा नहीं होगा, तो आप अपने आप को इस ढंग से टेस्ट दीजिए कि मेरा 100% एक्यूरेसी टच करे, 1700 स्टॉक टच करे। मान लीजिए ये 1665 है ना, 1665 में अगर आप 100% एक्यूरेसी देते हैं तो आपका बेस्ट हो जाएगा। पर कोई बात नहीं, आपका हो नहीं सकता है 100% एक्यूरेसी, क्योंकि 1-2 दिन में नहीं हो पा सकेगा। तो आप क्या है कि ट्रैक कीजिए और अपना बेस्ट से बेस्ट दीजिए, हो सकता है कि आपका काम बन जाए। ठीक है स्नीत कौर, बहुत बढ़िया, आप लोग सबका बहुत अच्छा है। और किसी तरह का अगर किसी को कोई डाउट और भी अगर रहेगा तो वो निसंकोच हमसे संपर्क करेंगे और मैं उनका सलूशन दूंगा, कोई इसमें डाउट नहीं है। और आप लोग का जो आज मैंने 8:30 PM पर टेस्ट लिया था, जो मैंने प्रेशर बनाया था सिर्फ आपका एक एग्ज़ाम के चलते, कि आप जो वो मेन एग्ज़ाम 3 तारीख को है उस समय क्या जो प्रेशर रहेगा, उस प्रेशर को झेलने के लिए मैंने आज आपको टाइम बाउंड दिया और टाइम प्रेशर में लाया। और टाइम प्रेशर में देने का फ़ायदा भी है कि 48 में 45 जो अभी टेस्ट दिए थे लाइव में, आप लोग 45 के 45 का सिलेक्शन हो जाएगा, 45 का 47 का होगा। एक का थोड़ा सा है, जो स्मिथ कौर हैं वो थोड़ा सा ज़्यादा एरर पे हैं, नहीं तो 99% रिजल्ट फाइनल है, कोई रोकने वाला नहीं है। 99 लोगों का टाइपिंग क्वालिफाई हो जाएगा। ठीक है, आप लोग सभी अपना बेस्ट दीजिएगा, किन्हीं को कोई दिक्कत नहीं होगा। बस वहाँ पे एग्जामिनेशन हॉल में किसी का प्रेशर को नहीं झेलना है, आपको कोई प्रेशर नहीं है, आप बेस्ट में बेस्ट देने वाले हैं। बस अपने आप को अपने में सीमित कीजिएगा। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगा, मेरा ये आपके साथ विश्वास है। और जो मैंने आपको इतना देर में टेस्ट लिया है, इससे मुझे ये लगता है कि आप लोगों को कोई परेशानी नहीं होगी। ठीक है, इसलिए मैं हर तरीके से आपको क्लियर कर दिया हूँ, कहीं कोई डाउट नहीं है। आप अपना बेस्ट दीजिएगा और बेस्ट कीजिएगा, कोई परेशानी नहीं होगा। मैं ये फाइल को भी ग्रुप में डाल दूँगा, थोड़ा आप लोग अपना देखते रहिएगा, कोई परेशानी नहीं होगा। ठीक है, और जैसा हो, किसी भी तरह का कोई दिक्कत होगा तो निसंकोच हमसे बात कीजिएगा। यूट्यूब पे भी कमेंट कर सकते हैं, मैं वहाँ पे भी जवाब दे दूँगा। और किसी भी तरह का दिक्कत हो, अभी 1 दिन आपके पास है, आप निसंकोच हमसे बात कर सकते हैं, एनीबडी, किसी भी टाइम। ठीक है, मैं कोशिश करूँगा कि आपका जितना जहाँ ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प कर सकूँ। और प्रयास कीजिएगा आप लोग की 3 तारीख को जो हमारा लाइव टेस्ट है, मतलब जो आपका एक्चुअल टेस्ट है, उस दिन टाइपिंग ना करें, क्योंकि एक होता है ना कि लास्ट इम्प्रेशन आपका वो है कि हमारा एग्ज़ाम है और पहले अगर कुछ कर लिए, तो अगर कहीं आपका बाई चांस कुछ फॉल्ट हो गया कहीं ट्रायल करने में, तो फिर दिक्कत होगा। तो वो मन में आपका एक थोड़ा सा फीलिंग्स आ जाएगा दूसरा। तो जो भी करना है कल तक 2 तारीख तक जिनको टाइम है अपना कीजिए, अपना बेस्ट लगाइए और सीधे 3 तारीख को अपना बेस्ट लेकर के जाइए और अपना बेस्ट दीजिए। और ये मुझे आशा है कि जो आज 8:30 PM पे जिन्होंने भी अपना टाइपिंग टेस्ट दिया है और जिनका भी यहाँ पे उसके अलावा अच्छा परफॉर्मेंस रहता है, उनका रिजल्ट टाइपिंग का होगा और 100% होगा। ठीक है, बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत शुक्रिया आप लोग का कि आप लोग अपना टाइम कंज्यूम किए और अपना टेस्ट को इतना बढ़िया तक लाए। किसी भी तरह का कोई दिक्कत होगा निसंकोच मुझसे संपर्क कीजिएगा, कोई परेशानी नहीं होगी, सब कुछ आपका बढ़िया होगा।